तो आज नेचर को अपने अंदर घुसड़ने के लिए मैं निकल चुका था गगनगिरी की तरफ। यहाँ के पशु अपना भोजन करने में व्यस्त थे। बादलों ने भी अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया था। प्रोटीन के लिए चाची को माचा पीने के लिए बोला तो वो बोली भाग जाओ यहाँ से। दुकानदार को 5 रुपए देकर 10 का पंजाबी तड़का लेके आ गया। रास्ता ऐसा कि बेस की छन्नी बन गई। नेचर से पहले मिस्र को अपने अंदर घुसेड़ लिया। फिर मैंने प्रकृति का ऐसा रूप देखा जो इससे पहले मैंने बहुत बार देखा था। माँ ने पिछवाड़ा धोने से मना कर दिया तो बच्चे ने खुद ही सीख लिया। और जो भी कहो माँ तो माँ होती है, पर क्या पता ये बाप हो। व्लॉग के लिए ये झाड़ भर की बकचोदी करना जरूरी होता है। एक बंदर ने पाइप मुंह में ली, दूसरे बंदर ने उसका मुंह में ले लिया। और पहली बार मैंने एक पहाड़ को मूदते हुए देखा और उसे देख मैंने बस एक ही चीज बोली।